बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, कैसे हो आप सब? अब्दुल्ला ऑटो इलेक्ट्रिशियन। उम्मीद करता हूँ आप बिल्कुल ठीक होंगे। तो अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आपको इसी तरह ठीक रखे और आपके लिए सामने पैदा करे और आपको सामने बांटने की तौफीक अता फरमाए। और वीडियो शुरू करने से पहले जिन भाइयों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और जो इस चैनल में न्यू है वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मज़ीद अच्छी से अच्छी वीडियो आपको मिल सके। तो इंशाल्लाह ताला इस चैनल पे मैं अच्छी से अच्छी वीडियो बना के आपके साथ शेयर किया करूँगा ताकि आपको मज़ीद फ़ायदा हासिल हो। ये जो गाड़ी है मज़दा CX-5 है। ये गाड़ी एक तो क्रंकिज नहीं कर रही और दूसरा ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। ये आप देख सकते हैं, गाड़ी को मैं सेल्फ़ मार रहा हूँ, गाड़ी सेल्फ़ भी नहीं ले रही। और दूसरा इसके मीटर में आप देख सकते हैं ये यहाँ पे एरर दे रहा है। जब तक ये एरर ख़त्म नहीं होगा आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। और दूसरा ये आप लाइटें देख सकते हैं, यहाँ पे कोई इसका साइन नहीं आ रहा, कोई लाइट नहीं चल रही। दूसरा चेक इंजन की लाइट भी इसकी ब्लिंक कर रही है। तो गाड़ी ये क्रंकिस भी नहीं कर रही और गाड़ी स्टार्ट भी नहीं हो रही। तो इंशाल्लाह इस वीडियो में इस फॉल्ट को मैं क्लियर भी करूँगा और आपके साथ शेयर भी करूँगा। ये आप देख सकते हैं गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। तो जब तक ये PRN वाली लाइट यहाँ पे नहीं आएगी और वो एरर वाला निशान ख़त्म नहीं होगा तब तक गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। तो इसको मैंने डायग्नोस किया। डायग्नोस करने पे आप देख सकते हैं ये यहाँ पे TCM को भी कम्युनिकेशन नहीं कर रहा और इसका जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मीटर है उसको भी कम्युनिकेशन नहीं कर रहा। बाकी ये सब चीज़ों को कम्युनिकेशन कर रहा है। ABS में 3 फॉल्ट आ रहे हैं। पावर कंट्रोल मॉड्यूल में 0 फॉल्ट बता रहा है। ABS में देखते हैं 3 फॉल्ट क्या है ताकि थोड़ी आसानी हो जाएगी फॉल्ट ट्रेस करने में। जैसा कि आप देख सकते हैं 3-4 फॉल्ट आ रहे हैं। लॉस कम्युनिकेशन द TCM, लॉस कम्युनिकेशन द BCM। ठीक है, तो इसको हम चेक करते हैं इस फॉल्ट को, ये फॉल्ट क्यों आ रहे हैं, तो और गाड़ी को क्लियर करते हैं। देख सकते हो आप इसकी वायरिंग मैंने खोली हुई है, इधर से पूरा निकाला हुआ है। ठीक है, इसकी वायरिंग में प्रॉब्लम थी। ठीक है, ये वायर ये इसका BCM है। ठीक है, एक वायर इसकी चाबी स्विच की BCM में जानी चाहिए। ये 3 वायर आगे से जा रही हैं। ये तीनों वायर आगे, एक इसकी TCM में जा रही है जो इसका गियर का कंप्यूटर है, और एक इसकी इंजन कंट्रोल मॉड्यूल में जा रही है, और एक वायर इसकी जा रही है क्लस्टर मीटर में। ठीक है, और ये इसकी BCM की वायर है। BCM की वायर में इसका चाबी स्विच की करंट नहीं थी आ रही। ठीक है, तो जिसकी वजह से ये सारा मसला बना हुआ था। तो ये वायरिंग पहले भी बनी हुई है, इधर से कट थी जिसकी वजह से ये गाड़ी में मसला था। इसको मैं अच्छे तरीके से रिपेयर करूँगा। रिपेयर करके फिर गाड़ी को मैं चेक करता हूँ, गाड़ी ठीक होती है फिर आपके साथ शेयर करता हूँ। इसके मीटर के ग्रिप की वायरिंग के बारे में भी बताऊँगा। ये OBD ग्रिप का भी बता देता हूँ आपको। ठीक है, तो स्टेप बाय स्टेप मैं आपको पूरा इस वीडियो में समझाऊँगा ताकि आपको आसानी से समझ आ जाए। ये इसकी BCM की लोकेशन है, ये आप देख सकते हैं। ये इसके नीचे आएगा, ये इसका BCM है। ठीक है, तो इसको मैं रिपेयर करूँगा। रिपेयर करके मैं चेक करवाता हूँ आपको गाड़ी ठीक हुई है। आपको इसके मीटर के कनेक्शन भी बता देता हूँ। ये मल्टीमीटर को 20 पे सेट कर लिया। ठीक है, इसकी एक ब्रोक जो है मैंने ग्राउंड लगा दी है, ये आप देख सकते हैं बॉडी ग्राउंड है। ठीक है, और अब इसकी रेड ब्रोक से हम इसकी एक बैटरी की करंट और एक मेन करंट, एक चाबी स्विच की करंट जो पहले नहीं थी आ रही वो चेक कर लेते हैं हम ताकि आपको आसानी से समझ आ जाए। ठीक है, ये आप देख सकते हैं, ये वायर लगा दी इधर, मीटर आप देख सकते हैं। ठीक है, बैटरी की करंट आ रही है इसकी। ठीक है, मीटर मैं इधर कर लेता हूँ ताकि थोड़ी आसानी हो जाए काम करने में। ठीक है, ये आप देख सकते हैं, ये बैटरी की एक वायर में करंट आ रही है, चाहे आपका स्विच ऑफ है या ऑन है, इसके अंदर करंट आएगी 12 वोल्ट। और ये वायर है, इसकी करंट आएगी BCM से। जैसे ही मैं स्विच ऑन करूँगा इसके अंदर करंट आ जाएगी। स्विच ऑन कर दिया। ठीक है, अब आप देख सकते हैं इसके अंदर करंट आ गई है। ये करंट नहीं थी आ रही जिसकी वजह से गाड़ी स्टार्ट नहीं थी हो रही। ठीक है, और ये जो वायर है जिसमें चाबी स्विच की करंट आ रही है, ये BCM से 3 जगह पे जाएगी। एक इसकी क्लस्टर मीटर में आएगी, एक इसकी TCM में जाएगी गियर के कंप्यूटर में।
ठीक है, और एक इसकी इंजन कंट्रोल मॉड्यूल में जाएगी। मतलब कि ये 3 जगह पे जा रही है, अगर एक जगह पे भी नहीं जाएगी तो गाड़ी में प्रॉब्लम आएगी। मैं आपको इसकी मीटर की दूसरी वायरों के बारे में भी बता देता हूँ। ठीक है, ये 2 करंटें हो गई, ये 2 कैन कम्युनिकेशन की हो गई जो ओबीडी ग्रिप से आ रही हैं, ये आप देख सकते हैं लपेटी हुई हैं। और ये 2 वायर हैं, ये भी ओबीडी ग्रिप से आ रही हैं। ये इसकी के लाइन हाई की है और के लाइन लो की है। ठीक है, तो इन वायरों का फंक्शन भी मैं आपको चेक करवा देता हूँ। इन वायरों में ये वायरें किस लिए होती हैं और इनमें कितने वोल्टेज आते हैं ये भी आपको मैं पूरा ओबीडी ग्रिप से बता देता हूँ। और बाकी इसमें 2 अर्थ आएंगे ब्लैक वायरों में, ये आप देख सकते हैं 2 ब्लैक वायरें हैं इसमें, ये इसमें 2 में अर्थ आएगा। और बाकी जितनी भी वायर्स हैं, ये जो मीटर में जितनी भी इसकी गेज है, ठीक है, फ्यूल पंप की और टेम्परेचर की, स्पीडोमीटर की, ये सब ये गेजों के लिए यूज़ हो रही हैं। और जितनी भी लाइट है मीटर के लिए, ये वो जितनी बाकी वायर बचती हैं वो सब लाइटों के लिए यूज़ होती हैं। तो मीटर के ग्रिप में सबसे ज़रूरी चीज़ चेक करने वाली होती है इसकी 2 करंटें आप चेक करें, कैन कम्युनिकेशन की दोनों वायरें चेक करें और 2 इसमें अर्थ चेक करें। ये सबसे ज़रूरी चीज़ चेक करने वाली होती है मीटर के ग्रिप में। अब मैं आपको ओबीडी ग्रिप के बारे में बता देता हूँ थोड़ा। तो ये इसका ओबीडी ग्रिप है, ये आप देख सकते हैं इसमें टोटल 8 वायर हैं। ज़्यादा प्रोफेशनल तरीके से नहीं समझाऊंगा, आपको देसी तरीके से समझाऊंगा ताकि आपको इजी तरीके से समझ आ जाए। ये 2 वायरें रेड और ब्लू, ये कैन कम्युनिकेशन की है, मतलब कैम हाई की और कैम लो की। ये 2 वायरें आपके गाड़ी के जितने भी कंपोनेंट हैं, मॉड्यूल हैं, कंप्यूटर हैं, ये सब जगह पे जाएंगी। और ये 2 वायरें हैं, ये के लाइन हाई और के लाइन लो की हैं। ठीक है, तो ये वायर भी दोनों सब जगह पे जाएंगी गाड़ी में जितने भी मॉड्यूल हैं। तो अब मैं आपको बता देता हूँ इसमें कितने वोल्ट मिलेंगे। आप मल्टीमीटर से चेक करेंगे, इसमें आपको 2.5 वोल्ट मिलेंगे एक वायर में, मतलब कि दोनों वायरों में 2.50 वोल्टेज मिलेंगे। तो ये 2 वायरें भी, तो ये 2 वायरें हैं, ये 2 वायरें भी आपको मल्टीमीटर से चेक करेंगे 2.50 वोल्ट मिलेंगे इन दोनों वायरों में भी आपको। ये 2 वायर जो कैन कम्युनिकेशन की हैं, ये भी सब जगह पे जाएंगी गाड़ी में, जितने भी कंप्यूटर हैं, डब्बी लगी हुई हैं, ये सब जगह पे जाएंगी। ये किस लिए यूज़ होती हैं, ये जब हम किसी भी चीज़ को डायग्नोस करते हैं, ठीक है, गाड़ी में कोई भी सेंसर का फॉल्ट आएगा तो कंप्यूटर को ये वायरों की मदद से पता चलता है कि गाड़ी में इस जगह पे फॉल्ट है। तो एक वायर में इसमें आपको 12 वोल्ट करंट मिलेगी, 2 वायरों में आपको ग्राउंड मिलेगा, एक चेसिस ग्राउंड, एक चेसिस सिग्नल। और एक वायर इसकी ट्रैक्शन की होती है जो एपीएस में जाती है और या रेड सेंसर में जाती है। ये भी मल्टीमीटर से आप चेक करेंगे, इसमें भी आपको 10 वोल्ट मिलेंगे। तो जो बाकी मैंने आपको के लाइन हाई और के लाइन लो की वायर का बताया, ये कंप्यूटर कोडिंग के लिए होती हैं। जब भी हम किसी चीज़ का प्रोग्राम करते हैं, ठीक है, या कोडिंग करते हैं किसी भी चीज़ की, तो ये 2 वायरों की मदद से होती हैं। ये 2 वायरों का ये काम होता है। और ये 2 वायरों का काम जो आपको मैंने बता दिया है, गाड़ी में कोई भी फॉल्ट होगा, ठीक है, गाड़ी में जितने भी ईसीएम है, टीसीएम है, ये कोई भी फॉल्ट होगा, ये 2 वायरों की मदद से हम ट्रेस कर सकते हैं। कुछ गाड़ियों में 8 वायर होती हैं, कुछ गाड़ियों में 9 वायर होती हैं। ये ग्रिप है, इसमें 8 वायर हैं। तो अब मैं गाड़ी को मुकम्मल फ़िट करूँगा, फ़िट करके मैं आपको गाड़ी चेक करवाता हूँ और इसका कोड भी चेक करते हैं हम। जॉइंट इसका कर दिया मैंने, ये आप देख सकते हैं। ठीक है, इसको आप चेक करते हैं सलफ मार के। ये आप देख सकते हैं जैसे ही मैंने सलफ मारा, इसका ये मीटर में ये सारा कुछ शो करने लग पड़ा। यहाँ पे पहले एरर आ रहा था, वो भी नहीं आ रहा अब। ठीक है, तो इसको अब चालू करते हैं। गाड़ी स्टार्ट हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। ये गाड़ी में फॉल्ट था, अब इसको हम एक दफ़ा रीसेट करते हैं। ये जो फॉल्ट आ रहे थे इसके, इरास इंजन ऑन एंड इग्निशन ऑन एंड इंजन स्टॉप। गाड़ी को बंद करते हैं, अब स्विच ऑन कर लेते हैं। इसको यहाँ से हम रीसेट करते हैं। अब फॉल्ट चेक कर लेते हैं दोबारा, नो फॉल्ट कोड फाउंड। तो अल्हम्दुलिल्लाह फाइनली गाड़ी में जो फॉल्ट था वो मैंने क्लियर कर दिया। एक दफ़ा पूरे सिस्टम को रीसेट कर देते हैं हम। ठीक है, अब इसको एक दफ़ा हम फिर ऑटो स्कैन पे लगा लेते हैं ताकि कोई चीज़ कोई मसला हो तो फिर एक दफ़ा पता चल जाए। तो एक दफ़ा फिर गाड़ी को स्टार्ट करता हूँ मैं। जैसा कि आप देख सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी स्टार्ट हो गई है। तो अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी ओके हो गई है।
तो अब मुझे इजाज़त दें, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, थैंक्स फॉर वाचिंग।